हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग। देखिए भाई लोग, आप लोग देख सकते हैं, हम दिखा रहे हैं। देखिए मेरी मैडम यहाँ आई है खाना खाने, और देखिए यही है होटल, और ये कैसा कुछ नज़ारा है देखिए। और जब तक हम इंतज़ार कर रहे हैं तो हमको एक याद गाना आ गया, जैसे विरह में एक तर्ज होता है कि अमवा तू खैला, अरे अमवा तू खैला, कोयलिया खींच के मरला, दगिया लगी रे गई नीना, हो दगिया लगी रे गई नीना, त हमारी धानी रे चुनरिया, दगिया लगी रे गई नीना। अगर गाना अच्छा लगे तो आप लोग लाइक कमेंट शेयर करिए, सपोर्ट करिए भाई आप लोग।